अच्छा तो heart murmurs असल में it's not tough, but the thing is there are so many valves and there are so many murmurs which sometimes we just get confused. So I have come up with a trick. Not that I have come up with a trick. It's I think there, but maybe most of the people you don't know about it. But I've learned it, and I decided why not just share it here so that some of the other people they may benefit from it. अच्छा तो ट्रिक ये है कि firstly we know that the left sided valves they are more important than the right sided valves. मतलब left sided by that I mean the mitral valve and the aortic valve. तो अगर हम इनके lesions याद रखें तो right sided भी almost same है. In right sided valves their lesion and their murmurs they are almost the same. तो अच्छा हमने माइंड में ये स्केच बनाना है. मैं जो लिखते जा रहा हूँ बस उसको आप लोग माइंड में मतलब उसी तरह आपने याद रखना है. अच्छा वी आर गोना स्टार्ट विद माइट्रल वाल्व. तो माइट्रल वाल्व यानी MS माइट्रल स्टेनोसिस, फिर माइट्रल रिगर्ड्स, फिर आयोटिक स्टेनोसिस एंड फिर आयोटिक रिगर्ड्स. ये सीक्वेंस आप लोगों ने बस माइंड में रख लेना है. मतलब यू हैव टू जस्ट मेमोराइज दिस सीक्वेंस. अच्छा फिर सेकेंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इसके जो एक्सट्रीम्स वाले हैं यानी जो MS और AR जो है ना जो एक्सट्रीम्स वाले हैं वो ये दोनों ये और ये डायस्टोलिक होंगे हमारे साथ. हमारे पास ये है डायस्टोलिक. अच्छा तो ये डायस्टोलिक हो गया और ये डायस्टोलिक हो गया. ये AR भी डायस्टोलिक हो गया. अच्छा मतलब ये दोनों डायस्टोलिक हो गए. तो बीच वाले जो दो हैं ये वाले ये दो ये सिस्टोलिक हो गए. दीज आर सिस्टोलिक. अच्छा ये तो मतलब हो गया ना. अच्छा हम अभी द फर्दर थिंग इज़ यू हैव टू मेमोराइज दीज 4 लेटर्स नाउ. 4 लेटर्स हैं M P E and E. MPEE. M से क्या है मिड यानी MS का है मिड डायस्टोलिक. MR का क्या है P इज़ पैन यानी पैन सिस्टोलिक. तो MR का क्या है पैन सिस्टोलिक है. अच्छा फिर E से क्या है हमारे E से है एजेक्शन यानी AS का है एजेक्शन सिस्टोलिक. एंड AR का है अर्ली डायस्टोलिक. अच्छा और फिर राइट साइडेड अगर आपने याद रखने वो ऑलमोस्ट वो बिल्कुल सेम है. यानी माइट्रल की जगह आप लोग ट्राइकस्पिड लें और आयोटिक की जगह आप लोग पल्मोनिक ले लें. और बस डिफ्रेंशिएशन इनकी आप लोगों ने एरियाज से करने और एरियाज आप लोग अलग से फिर याद रख लें कि कौन सा वाल्व हमने किस एरिया पे सुनना है. वो ईजी है. देयर इज़ अ डायग्राम. आई विल आल्सो गिव द लिंक फॉर इट. एंड अच्छा एडिशनली अगर आप लोगों ने वैसे जस्ट दिस इज़ समथिंग एक्स्ट्रा बट खैर अगर आप लोगों ने याद रखना है तो बस याद रख लें कि AS से आप लोग ASD भी मतलब याद रख सकते हैं. AS और ASD का जो है वो ऑलमोस्ट वो भी सेम होता है. AS यानी आयोटिक स्टेनोसिस एंड ASD एट्रियल सेप्टल डिफेक्ट इन दोनों का मर्मर सेम होता है. अच्छा और MR का जो है MR और VSD का इन दोनों का भी मर्मर सेम होता है. That would be all. I hope it's gonna help you, and may Allah give you success, all of you. Ameen.